गई थी। इसके बाद हमने इसको काफ़ी तगड़ा अपग्रेड करा है। मैं आपको दिखाता हूँ भाई। हमने इस बार जो इसका स्टीयरिंग सिस्टम है, इस बार इसमें ये प्रॉब्लम नहीं आने की। पहले क्या होता था कि भाई हमने यदि स्टीयरिंग मोड़ दिया तो या तो हमारा गियर बॉक्स टूट जाता था या फिर शाफ्ट टूट जाती थी, क्योंकि भाई लोड काफ़ी पड़ता था। इस बार ये अपने आप स्टीयरिंग को एडजस्ट कर लेता है अपने हिसाब से, चाहे इसमें बैटरी लगाए रखे या फिर बटन दबाए रखे, तो ये अपने आप एडजस्ट हो जाएगा। दूसरी चीज़ हमने इसमें लगाई है लिफ्ट। तो आप लोग देख सकते हो जो इसकी लिफ्ट है ये बहुत अच्छे से वर्क कर रही है, काफ़ी मतलब अच्छे से वर्क कर रहा है। आपको इसकी प्रॉपर वीडियो में आगे दिखा दूंगा, तो भाई उसको देख लेना। तो मिलते हैं वीडियो में।
भाई हमारा जो स्वराज था ये पूरी तरह से असेंबल हो गया, पूरी तरह से रेडी है। और हमने इसका म्यूजिक सिस्टम भी बना लिया डमी वाला, टायर वगैरह आप सबको सब चीज़ दिखा दी। अब इस पे करेंगे हम पेंट। प्रॉपर पेंट होने के बाद देखेंगे भाई इसकी लुक कैसी आ रही है। और ये हमने रूफ नहीं लगाया यहाँ पे, हमने ये स्पीकरों का सेट बनाया है एक छोटा सा, इसको यहाँ पे फिक्स कर देंगे। तो अभी करते हैं भाई इस पे पेंट और देखते हैं कि इसकी लुक कैसी आएगी। काफ़ी खतरनाक लग रहा है।